بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ سال 2017 جولائی کی 29 تاریخ اور سورہ نساء کی آیت نمبر 11-12 کی ذیل میں میراث سے متعلق کچھ باتیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بندہ فوت ہوتا ہے تو جو قابل تقسیم ترکہ ہے اس کی کیا کیفیت، تو وہ تمام جائیداد منقولہ یا غیر منقولہ جو میت کو ورثے میں ملی ہو یا اس نے خود کمائی ہو، بشمول جملہ قابل وصول قرضہ جات ترکہ کہلاتی ہے۔ اس میں سے میت کے متوسط کفن و دفن، واجب الادا قرضہ جات اور ایک تہائی کی حد تک جائز وصیت کی رقم نکال کر باقی جو بچ جائے وہ قابل تقسیم ترکہ ہے۔ ہمارے ہاں گاؤں میں ادھر ادھر ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ جب وراثت تقسیم ہوتی ہے تو کہتے ہیں یہ جو جائیداد ہے یہ تو میت نے خود خریدی تھی نا، یہ تو نہیں تقسیم ہوگی، ہاں جو اس کو باپ دادا سے ملی تھی وہ وراثت ہے۔ یہ ایک کنسیپٹ پایا جاتا کہ جو میت نے خود خریدی ہے وہ آگے رشتہ داروں میں نہیں جائے گی، تو اس کو ورثے میں ملی یا اس نے خود خریدی، منقولہ ہے یا غیر منقولہ ہے، یا کوئی قرضے ہیں جو اس نے لینے ہیں کہ لوگوں کے پاس اس کی رقم ہے، یہ سب ترکے میں آتی ہے۔ اس میں سے پہلے کفن دفن کا خرچ، واجب الادا قرضے اور ایک تہائی تک وصیت نکال دیں، باقی جو رقم بچ جائے وہ ترکہ ہے۔ اس طرح اگر اس کے علاوہ کوئی کنسیپٹ ہے آپ مجھے بتا دیں، مجھے جو بات پتا تھی غلط وہ یہ ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو اس کو ورثے میں ملی وہ آگے وراثت، جو اس نے خریدی وہ وراثت نہیں ہے، اس کو کیا کریں گے، شاید وہ باقی رشتہ داروں میں ادھر ادھر نہیں جائے گی یا وہ ساری بیوی لے لے گی یا اولاد لے لے گی، کچھ اس طرح کی بات، لیکن اس پہ وراثت کا قانون اپلائی نہیں ہوگا، یہ عموماً کہا جاتا ہے۔ اچھا یہ تو ہو گیا ترکہ، وارث کون ہے، وارث کی کیا ڈیفینیشن، ہر وہ خونی رشتہ دار اور خاوند بیوی جو میت کی وفات کے وقت زندہ ہو، نیز حمل کا بچہ، سب وارث کہلاتے ہیں۔ جو بچہ ابھی پیدا نہیں ہوا لیکن یہ ہے کہ وہ ماں کے پیٹ میں پرورش پا رہا ہے وہ بھی وارث ہے۔ اب اس کی وراثت جو ہے وہ کیسے نکالی جائے گی، اس کی وراثت اس طرح سے نکالی جائے گی کہ اس کو دو یا تین آپشنز اس کے لیے رکھے جائیں گے کہ وہ مرد ہوگا یا وہ عورت ہوگی یا وہ درمیان کی کوئی چیز ہوگی۔ اب درمیان کی کوئی چیز ہوگی اس میں بھی علم یہ کہتا ہے کہ ان لوگوں میں بھی کچھ ہوتے ہیں جن میں مردانہ صلاحیتیں زیادہ ہوتی ہیں یا وہ اور کچھ ہوتے ہیں جن میں زنانہ صلاحیتیں زیادہ ہوتی ہیں، تو وہی کنسیڈر کیا جائے گا اس کو۔ اب پہلے مرد بنا کے اس کی جائیداد تقسیم کی جائے گی، ساری جائیداد تقسیم ہوگی، اس میں اس جو وضع عمل کا بچہ اس کو مرد تصور کیا جائے گا، ترکہ نوٹ کر لیا جائے گا، پھر اس کو عورت تصور کیا جائے گا، پھر اس کا ترکہ نوٹ کر لیا جائے گا۔ جس طرح جس حیثیت سے اس کا ترکہ زیادہ بنتا ہے وہ اس کے لیے پس انداز کر کے رکھ دیا جائے گا۔ بعض دفعہ عورت کی حیثیت سے ہو سکتا ہے کہ اس کا ترکہ زیادہ بنتا ہو اور بعض دفعہ ہو سکتا ہے مرد کی حیثیت سے اس کا ترکہ زیادہ بنتا ہو، تو جو زیادہ بنتا ہے وہ علیحدہ کر لیا جائے گا۔ اب جب وہ پیدا ہو جائے گا تو اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے تھوڑا رکھا تھا اب رشتہ دار واپس تو نہیں کریں گے، تو فرض کریں کہ آپ نے اس کو مرد کنسیڈر کر کے رکھا تھا، اس کا ترکہ 10 روپے بنتا تھا بحیثیت مرد، وہ تو بچی پیدا ہوئی، اب بحیثیت بچی اس کا ترکہ 5 روپے بنتا ہے،
तो अब वो जो 5 रुपए बच गए, अब वो फिर वारसों में तकसीम हो जाएंगे। ये है जो शख्स पेट में हो उसकी विरासत ऐसे तकसीम हो। ये बात समझ आई इकराम साहब? नहीं आई जी। औरत होना और मर्द होना विरासत में कंसीडर किया जाता है। वो जो तीसरी जिन्स है वो भी औरत और मर्द के डिसीजन में आएगी कि वो औरत है या वो मर्द है। उसमें अगर ज़्यादा खसूसियात औरत वाली हैं तो उसको औरत माना जाएगा, ज़्यादा खसूसियात मर्द वाली हैं तो मर्द माना जाएगा। अब ये जो पैदा होने वाला है ये लाजमी नहीं कि मैयत का बेटा बेटी हो, इधर आगे कुछ रिश्तेदारों में हो सकता है, भतीजा भतीजी हो सकता है, कुछ हो सकता है, ठीक है जी। तो किसी भी सूरत में जब उसका वो हिस्सा बनता हो, अब ये हो सकता है कि ये भी मुमकिन है कि उसका हिस्सा अगर वो औरत पैदा हुई तो ज़्यादा हो, मर्द पैदा हुआ तो कम हो, या मर्द पैदा हुआ तो ज़्यादा है, औरत पैदा हुई तो कम है। उसको दोनों विरासत की तकसीम का जो अब मसला है, जो मौलवी साहब विरासत तकसीम करेंगे, अब उनको दो दफ़ा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। एक दफ़ा वो जो बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ उसको मर्द तसव्वुर करके, दूसरी दफ़ा औरत तसव्वुर करके, फिर वो चेक करेंगे कि किस हैसियत से उसका हिस्सा ज़्यादा बनता है। मर्द तसव्वुर किया जाए तो इतना बनता है, औरत तसव्वुर किया जाए तो इतना बनता है। तो जो हिस्सा उसका ज़्यादा बनता है जिस हैसियत में, वो हैसियत रख के विरासत तकसीम कर दी जाए। अब जब वो पैदा होगा तो अगर तो वो उसी हैसियत में पैदा हुआ है तो वो तरका उसका हो गया, अगर वो मुख्तलिफ हैसियत में पैदा हुआ है तो अब हमने तरका ज़्यादा रखा हुआ था, क्योंकि बाद में वारसों से वापस लेना वो तो इस्तेमाल कर चुके होंगे, तो ज़्यादा रखा हुआ था। फर्ज करें मर्द कंसीडर किया हुआ था, तरका 10 रुपये रखा हुआ था, औरत पैदा होगी उसको 5 रुपये मिलेगा, तो अब वो जो एक्स्ट्रा 5 रुपये वो फिर उसकी तकसीम वारसों में हो जाएगी। और फिर इस तरह से ये है। अगर ये बच्चा जी बच्ची पैदा होने फौर मत फौत हो जाए, वो जो आपने रखा हुआ है उसका क्या करना? पैदा होने के बाद फौत होगी तो फिर तो वो अपना हिस्सा पाएगी और फिर उसके वारस जो है उनमें तकसीम हो जाएगी। अगर वो पैदा ही मुर्दा हुई है तो फिर नहीं पाएगी। ये है जी। फिर वो जो रखा हुआ है वो उसको वापस तकसीम कर दी जाए। अच्छा जी, मैयत के तरके में सबसे पहले उसके कफन दफन का खर्च निकाला जाएगा और वो खर्च मुतवस्सत होगा, बिल्कुल नॉर्मल, जो जिस तरह के कपड़े वो पहनता था जो, या जिस तरह का है वो। बाकी जो बच जाए उससे किस्म अव्वल का कर्ज दिया जाएगा, जो बाकी बच जाए उससे किस्म दोम का कर्ज दिया जाएगा, और इनमें से जो बाकी बच जाए उसमें से एक तहाई तक किस्म सोम का कर्ज और जायज़ वसीयत की रकम अदा की जाएगी। कर्ज की 3 अकसाम के लिए आगे मुलायजा हो, तब जो बच जाए वो तकसीम होगा। 3 किस्म के कर्ज, कफन दफन का खर्चा, और 1/3 तक वसीयत, ये करने के बाद जो बाकी बचेगा वो कफन दफन, वो जो है वो उत्तर का विरासत। अब ये जो कर्ज हैं इनकी क्या इनका मामला है ये हम ज़रा देख लेते हैं कि किस्म अव्वल का कर्ज, किस्म दोम का कर्ज वो क्या होता है। अच्छा जी, कर्ज उसकी 3 किस्में, यानी कर्ज का पता होना भी ज़रूरी है, उसके बगैर तरका तकसीम नहीं होगा। जिस शख्स के ज़िम्मे कर्ज होता था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जनाजा ही नहीं पढ़ाते थे, कहते थे जाओ तुम पढ़ लो, मैं नहीं पढ़ाता। इतनी सख्त चीज़। तो कर्ज और उसकी 3 किस्में, कर्ज की 3 किस्में इस तरह से हैं। सबसे पहले कर्ज को किस्म अव्वल का कर्ज कहते हैं, अगर इसमें से कुछ बच जाए तो उसके बकाया से किस्म दोम का कर्ज, और अगर कर्ज अर्ज किस्म दोम से भी कुछ बच जाए तो उस बकाया से किस्म सोम का कर्ज की अदायगी होगी। सिर्फ इस सूरत में वाजिब है जब मैयत वसीयत कर गई हो, वरना वारसों की मर्जी पर मुनहसर। कर्ज किस्म अव्वल,
वो कर्ज जो बहालत सेहत यानी मर्जल मौत से पहले मैयत के इकरार से साबित हो गया हो गया गवाहों की गवाही से साबित हुआ हो या आम लोगों के मुशाहदे और मुआयने से साबित हुआ हो, मसलन सब के सामने जैद ने 1,000 रुपया महर मुकर करके हिंदा से निकाह किया तो हिंदा का 1,000 रुपया जैद के ज़िम्मे बिल मुशाहदा साबित हो गया, या सब लोगों के सामने जैद ने किसी से गल्ला ख़रीदा या कपड़ा ख़रीदा, या सब लोगों को आम तौर पर मालूम है कि जैद के मर्ज में फलां फलां डॉक्टर से दवा कर्ज पर ली जाती थी। या तो खुद मैयत ने कह दिया मेरे ज़िम्मे इतना कर्ज, या उस पर इतने लोग मौजूद हैं उनको पता है कि ये कर्ज वाकई है, उस पर गवाह मौजूद है, इसको पहली किस्म का कर्ज कहते हैं। दूसरी किस्म का कर्ज, वो कर्ज जिसका मर्जल मौत में मैयत ने इकरार कर लिया हो लेकिन गवाहों से या आम मुशाहदे से साबित ना हो। जब मैयत मरने वाला बीमार था उसने कहा हाँ मेरे ज़िम्मे इतना कर्ज है, लेकिन किसी को वो खुफिया किस्म का कर्ज हो, ना गवाहों से साबित हो ना मुशाहदे से साबित हो, ये दूसरी किस्म का कर्ज। तीसरी किस्म का कर्ज, खुदा ताला का कर्ज यानी ज़कात और कफ़ारा, वाजिब शुदा कज़ा नमाज और रोज़े का फिदिया वगैरह, ये तीसरी किस्म का कर्ज अल्लाह के कर्ज। दो बंदों के कर्ज, तीसरे अल्लाह का कर्ज। यहाँ दो मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं, मैयत सिर्फ वाजिबुल अदा कर्जा जात छोड़ कर मरे, इस सूरत में इन कर्जा जात की अदायगी वर्सा पर लाजम होगी। अब ये भी हो सकती है कि कोई ऐसा कंगाल आदमी मर गया कि विरासत क्या छोड़ता, वो कर्जे छोड़ के मर गया, उस केस में वर्सा पर उसकी अदायगी लाजम होगी, हम फिर उसको कंसीडर नहीं करते कि तुम मर गए मर गए। वारस होना इस चीज़ को लाजम आता है कि अगर पैसे हैं तो वो लें, अगर देने हैं तो दें, फिर उसके कर्जे अदा करें। कर्ज इतनी सख्त चीज़ है, वरना वो अल्लाह के यहाँ पकड़ा जाएगा। अगर मियत ने कुछ तरका छोड़ा है लेकिन ये तरका जुमला कर्जा जात की अदायगी के लिए नाकाफी है, तो इस सूरत में तमाम तरका कर्ज ख्वाहों की रकम की निस्बत से उनमें तकसीम कर दिया जाएगा। तरका भी है कर्ज भी है लेकिन कर्ज ज़्यादा है तो फिर वो कुछ कुछ अदा करके या वह कुछ निस्बत से अदा करके सारा तरका तकसीम कर दिया जाएगा। मियत की फौत शुदा नमाज या रोज़ा का फिदिया, जिस शख्स ने के ज़िम्मे नमाज या रोज़ा या ज़कात या हज वाजिबुल अदा हो और उस पर मियत की अलामतें ज़ाहिर होने लगें, मौत की अलामतें ज़ाहिर होने लगें, तो वाजिब है कि वह अपने वारसों को वसीयत कर जाए कि मेरी तरफ से नमाज रोज़े का फिदिया अदा कर दें, ज़कात और हज अदा कर दें, लेकिन ये वसीयत जायदाद के 1/3 से ज़्यादा वारसों की रजामंदी के बग़ैर अमल में नहीं लाई जा सकती। एक नमाज और एक रोज़े का फिदिया एहतियातन 2 सेर गंदम या इसकी कीमत है, जो रोज़े मर्जल मौत में कज़ा हुए हों उनकी कज़ा और वाजिब फिदिया वाजिब नहीं है। नमाज और रोज़े का फिदिया अदा करने की ज़िम्मेदारी, जो शख्स नमाज रोज़े हज वग़ैरह के अदा करने की वसीयत कर गया हो अगर उसने माल भी छोड़ा है तो उसकी वसीयत तरका के 1/3 तक को पूरा करना है करेगी, उसके वारसों पर वाजिब है, अगर माल नहीं छोड़ा तो वारसों की मर्ज़ी पर मौकूफ़। अगर माल नहीं छोड़ा तो वारसों की मर्ज़ी है कि वो दें ना दें, अगर माल छोड़ा है तो ये वाला जो तीसरी किस्म का कर्ज है वो 1/3 पैसा इसमें खर्च करेंगे, उससे ज़्यादा खर्च करें तो उनकी मर्ज़ी है, उनके ज़िम्मे नहीं, ये जो अल्लाह के कर्ज। तो ये 3 किस्म के कर्ज हैं, ये होंगे ठीक है जी। फर्ज करें कि फर्द वाहिद के नाम अच्छा मर्ग से पहले जायदाद का इंतकाल,
ज़िंदगी में हर शख्स को इख्तियार है कि वह अपनी जायदाद बहालत सेहत व तंदरुस्ती यानी मर्ज वफात में मुबला होने से पहले होश व हवास जिसको चाहे बख्श दे। शर्त इसके लिए यह है कि ज़िंदगी में ही बाकायदा तकसीम करके शरीयत के मुताबिक कब्ज़ा करवा दे, यानी अगर नकदी है तो बैंक ड्राफ्ट वगैरह देना काफ़ी नहीं है, नकद दस्त बदस्त अदा करें, और अगर मकान है तो अपना और दीगर गैर मुतल्लिका अफराद का सामान बाहर निकाल कर चाबी हवाले करके रजिस्ट्री करना शरी ज़रूरत नहीं है, फ़कत कानूनी ज़रूरत है। सिर्फ ज़बानी या तहरीरी तौर से इंतकाल जायदाद सही ना होगा और मर्ज वफात में वारस को देना मोतबर नहीं है। नीज इसका इंतकाल जायदाद तभी शरण जायज़ है जब कोई शरी वजह मौजूद हो। एक बहुत बड़ा मसला ये पैदा होता है कि कई बच्चे हैं, कोई वालद की खिदमत कर रहे हैं, वालद या वालदा उनके पास थी तो जज्बात में आके कभी खुश होकर उन्होंने कह दिए चल ये मकान तेरा तू रख ले, चल ये फलानी चीज़ दे, ये गाड़ी तेरी तू रख ले। अब वो फौत हो गए, अब वो बच्चा साहब उठे उन्होंने कहा ये तो मुझे दे के गए, यहाँ बड़ा फटा पड़ जाता है। वालद की मर्जी भी थी शायद देने की, या अब उसके लिए शरी तरीका कार ये है कि तीन चीज़ें उसको कहते हैं, कब्ज़ा तखलिया, कब्ज़ा और तसरुफ। ये जब तक नहीं किया जाएगा तो शरण आपने चीज़ नहीं दी, वो आपकी ख्वाहिश का इजहार समझा जाएगा। ऊपर से कानूनी ज़रूरत है कि वो बाकायदा कानून और उसके नाम करवाई जाए, ये कानूनी ज़रूरत, शरी ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर आप बाद में अदालत में जाएंगे कानूनी चाराजोई करेंगे तो कानून हो सकता है शरी बात को माने ही ना, क्योंकि नहीं कि डिग्री हुई नहीं तो आपको मिल ही नहीं सकता। लेकिन शरी ज़रूरत क्या है, गवाहों को जमा करके उनके सामने, मतलब एक मकान है वो आपने अपने बेटे को देना, एक बेटे को देना, बाकी लोग भी उसमें रह रहे हैं, सबको जमा करके सबका सामान उसमें से निकाल के मकान खाली करके, इसको कहते हैं तखलिया, खाली कर देना। उसके बाद उसको ताला लगा के और उसकी चाबी उस शख्स के हवाले कर दें जिसको मकान देना, इसको कहते हैं कब्ज़ा। उसके बाद अब उससे पूछना कि क्या हम अभी इस मकान में वापस जाएं रहें, तुम्हारी मर्ज़ी है कि नहीं है। अगर वो कहे कि हाँ रहें कोई मसला नहीं है तो फिर ताला वो खोलेगा और आप मकान के अंदर चले जाएंगे, इसको कहते हैं तसर्रुफ। अब उसके इख्तियार से, अगर वो कहे नहीं जी बस ये ताला लगा रहेगा आप लोग छुट्टी करें जाएं, तो अब उसका इख्तियार है। अगर आपने कहा तू बड़ा नाहंजार निकला, चल इधर दे चाबी मुझे, मैंने इसलिए तो नहीं कहा था, तो इसका मतलब आपने उसको तसर्रुफ दिया ही नहीं, तो ये हुआ ही नहीं, उसके जिम्मे उसका हक बना ही नहीं। तो तखलिया, कब्ज़ा, तसर्रुफ, ये सारा मामला करके गवाहान के सामने कि देखें ये मकान है ये हमने खाली कर दिया, इसको ताला लगा दिया, इसकी चाबी जैद को दे दी। अब जैद से पूछा कि क्या हम इस मकान में फॉर द टाइम बीइंग रह सकते हैं, उन्होंने कहा हाँ जी आप रहें। अब उसने चाबी खोल के ताला खोल के आपको फिर अंदर दाखिल कर दिया, आपका सामान अंदर रख दिया। ये तीन काम अगर आपने किए तो आपने जायदाद अपने उस वारस के हवाले कर दी मरने से पहले। अगर इसकी गवाही दे दें कुछ गवाही, दो कम अज़ कम लोगों गवाही देने वाले, और लोग कहें कि हाँ जी वाले साहब ने ऐसे किया था कि एक दिन उन्होंने सारा सामान बाहर निकाल के ताला लगा के जैद को दे दिया था, और फिर जैद ने कहा था कि अभी आप उस मकान में रह सकते हैं, तो वापस उस मकान में आए थे, अगर वो कहता कि नहीं रह सकते तो हम वापस ना आते। ये है कि जायदाद किसी के हवाले करने का शरी तरीका। अगर ऐसा नहीं किया, वो कह दी कि मैंने ले ली मुझे दे दी थी, नहीं दी, वो विरासत में तकसीम हो गई, अब वो उसके उसकी नहीं है। इसी तरह ये मामला गाड़ी का भी है। अलबत्ता ये कि कानूनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए आप
उसका कागजात भी उसके नाम ट्रांसफ़र कराएँ, क्योंकि ये मामला इतना सख्त है कि बाद में रिश्तेदार कहेंगे और नहीं जी शरी ज़रूरत है, कानूनन ये नहीं है, हम नहीं मानते, तुम्हारे नाम है नहीं है नहीं मानते, ये क्या तुमने ड्रामा किया कि ऐसे किया ऐसे किया, इसका हमें पता भी नहीं, लोगों को शरीयत का पता भी नहीं, इसका हमें पता भी नहीं है ना हम इस बात को मानते हैं कि ये जो कब्ज़ा तखलिया कब्ज़ा और तसर्रुफ है, हम इस बात को मानते भी नहीं हैं और ये है भी नहीं है, और चलो अदालत में चलते हैं, अदालत भी ये कहेगी, क्योंकि गैर शरी अदालतें वो भी ये कहेगी कि ठीक है ये तो जिसके नाम ट्रांसफ़र ही नहीं हुई, तो यहाँ मसला पड़ जाएगा फिर दोबारा, और ये बड़े लंबे मसाइल होते हैं, ये लोग जो है ना छोड़ते नहीं बात, किसी को उंगली रखने की जगह भी मिल जाए वो कहता नहीं शरीयत वरीयत क्या मुझे नहीं पता, मैं तो कानूनी जंग लड़ूंगा, मैं तो अदालत में जाऊंगा। तो अगर किसी ने किसी को देना है या आपके सामने कोई बंदा किसी को कोई मकान दे रहा है तो आप उसको ये समझाएंगे कि ये शरी तरीका है, लेकिन लोग शरीयत को भी नहीं मानेंगे, फिर आगे कानूनी तरीक़ाकार भी इख्तियार करना पड़ेगा। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, जज़ाकल्लाह। जी जी जी